आज से नहीं, ये लगभग जनवरी के महीने से जो हमारा स्वास्थ्य विभाग है उसने जारी की है और ये एडवाइजरी नीचे जो हमारे सीएमओज हैं, बीएमओज हैं या पीएससी, सीएससी तक के डॉक्टर्स हैं, वहां तक एडवाइजरी जारी की है। और इस एडवाइजरी में हमने यही कहा है कि लोगों तक भी इस बात को पहुंचाया जाए कि अगर उनको बुखार के लक्षण, शरीर में थकान के लक्षण या छाती में कंजेशन के लक्षण इत्यादि इत्यादि, या नाक बहना या हल्का या ज्यादा तेज बुखार आना अगर उनको लगता है तो वो कहीं छोटी दवाई ना लेकर के वो नजदीक के अस्पताल में जाएं, वहां के डॉक्टर से परामर्श लें, ताकि परामर्श लेने के बाद क्या उनके जो लक्षण हैं वो नजले के हैं, बुखार के हैं या स्वाइन फ्लू के हैं, वो वहां के डॉक्टर सलाह देंगे। क्योंकि हिमाचल प्रदेश के लगभग यहाँ आईजीएमसी में, टांडा में, कसौली में और मंडी में भी इस प्रकार के मेडिकल सैंपल लिए जा रहे हैं, ये भी मैं बताना चाहता हूं। और इसके साथ साथ मैं ये भी बताना चाहता हूं कि इसमें सनसनी डरने की जरूरत नहीं है। हमें एहतियात के तौर पर मैं यही कहना चाहता हूं कि हम सफाई का ध्यान रखें, खाना जो है वो जिसको कहते हैं पौष्टिक खाना खाएं, गर्म पानी पिएं, हाथ मिलाना, हाथ को धोना, मैंने कहा कि स्वच्छता की तरफ जरूर ध्यान रखें। और मैं आपके ध्यानार्थ ये भी लाना चाहता हूं, ये स्वाइन फ्लू जो है, जो एक प्रकार का वायरस है, इसका जो रूप है वो हर साल कई बार ज्यादा घातक होता है, कई बार कम होता है। इसलिए इसके लिए परमानेंट किसी प्रकार का कोई वैक्सीन भी नहीं है। जब लोग इसकी चपेट में आते हैं तो इसकी गहराई का पता चलता है। परंतु मैं ये भी कहना चाहता हूं कि वैक्सीन भी पर्याप्त मात्रा में हमारे पास है। दूसरा मैं ये कहना चाहता हूं कि जो कैप्सूल्स हैं, टेमी फ्लू जिसको कहते हैं या स्टार फ्लू जिसको कहते हैं, वो भी हमारे पास उपलब्ध हैं। अगर पिछले 4-5 वर्षों की बात हम देखें, मैंने विधानसभा में भी एक वक्तव्य जारी किया था, यानी हर साल, पिछले साल ये बहुत कम था, 17 में थोड़ा ज्यादा था, 15 में लगभग 20-22 लोगों की मृत्यु स्वाइन फ्लू से हुई थी। तो कुल मिलाकर के हर साल ये वायरस है, और ये वायरस सिर्फ हिमाचल में नहीं पूरी दुनिया में है। और इस समय में इस वातावरण में ये वायरस होगा। पर ये वायरस किसको प्रभावित करता है, मैंने ये भी देखा है कि जिन लोगों की मृत्यु हुई है उसमें से अधिकतर पेशेंट ऐसे भी हैं वो किसी अन्य बीमारी से भी ग्रसित है, यानी जैसे किसी को शुगर है परंतु वो शुगर नियंत्रण में नहीं है। जब हमारे शरीर में इम्यून सिस्टम कमजोर पड़ता है, यानी प्रतिरोधक क्षमता कम पड़ जाती है, उस व्यक्ति को अपने शिकंजे में लेता है। गर्भवती महिलाएं हैं, बुजुर्ग हैं, अगर कोई व्यक्ति किसी का ऑपरेशन हुआ है उसके बाद वो स्वस्थ नहीं है, ऐसे लोगों के भी केसेस हमारे ध्यान में आए हैं। इसलिए मैं ये कहना चाहता हूं कि अगर हमें इसके लक्षण नजर आ रहे हैं तो हम नजदीक के किसी डॉक्टर के पास, उसी डॉक्टर के पास जाएं जो व्यक्ति इसके लक्षणों को, उसकी बीमारी को डॉक्टर अच्छी तरह से परखने के बाद उसको सलाह दे सके।